फ्रेंड्स, टू माय चैनल एमजे's एक्सपीरियंसेस। क्या आप अपनी इम्यूनिटी बढ़ाना चाहते हैं? अगर आपको खांसी है या गले में दर्द है या खराश है तो ये वीडियो आपके लिए है। आइए देखिए इसमें हमें क्या करना है। यहाँ पे मैंने लिया है अदरक, तुलसी और शहद। तो अब हमें क्या करना है, अदरक के छोटे छोटे पीस करके इसे ममजस्ते में ले लेना है और इसे अच्छे से कूट लेना है। ये देखिए सही से कूट चुका है, एकदम ही बारीक है ये। अब हमें इसे छानना है। तो आप इस टाइप का कपड़ा ले सकते हैं, ये कपड़े की ही जाली है, या फिर आप छन्नी में भी इसे छान सकते हैं। तो मैं यहाँ कपड़ा ले रही हूँ, इसको एक कटोरी के ऊपर रख दिया है और इसमें मैं ये कुटी हुई अदरक ले रही हूँ। इसे हमें यूँ फोल्ड करके और इसका पूरा रस निकाल लेना है। इसे घुमाते जाइए तो वो टाइट होता जाएगा और नीचे इसमें रस आता जाएगा। ये जो अदरक ऊपर रह गई है, इसको आप अपने चाय में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम तुलसी लेंगे, तुलसी को भी हमें कूट के इसका रस निकालना है। ये देखिए तुलसी भी कूट चुकी है। अब इसे भी हम वही कपड़े में लेकर और छान लेंगे। लगभग 25 से 30 तुलसी के पत्ते थे ये। तो ये हमारा अदरक का रस बन गया है और ये तुलसी का रस। ये 1 चम्मच तुलसी का रस निकला है हमारा। इसमें हम 1 चम्मच अदरक का रस मिलाएंगे और 1 चम्मच हम इसमें शहद मिक्स करेंगे। ये मैं 1 चम्मच इसमें शहद मिक्स कर रही हूँ। ये हमारा होममेड इम्यूनिटी बूस्टर तैयार है। इसे आप कोई भी टाइम पर ले सकते हैं और ये हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। अगर मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में लिखिए आगे आप क्या देखना चाहते हैं। थैंक यू।